जब रणदीप जैसे अचानक बेहोशी से जागा और उसने पाया कि सिर्फ उसका वो टाइपराइटर ही नहीं, रणदीप खुद भी हौदे में डूब रहा था, तड़पते छटपटाते किसी जल में मछली की तरह। पानी से रणदीप बाहर निकला और हांफते हांफते बोला, कौन हो तुम? अगर तुम मेरे बेटे नहीं हो तो आगे